बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास एक मोटरसाइकिल है यूनाइटेड US 70। बहुत अच्छी मोटरसाइकिल हैं और 2018 मॉडल में है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दबा लें, ऑल पर क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन आएँ और ऐसी प्यारी प्यारी वीडियो से आप फ़ायदा उठाएँ। बहुत अच्छी गुड कंडीशन मोटरसाइकिल देख सकते हैं, एक दोस्त ने बहुत अच्छी चलाई हुई है, बहुत कम चलाई हुई है, किसी किस्म का मोटरसाइकिल में कोई काम नहीं, इंजन बिल्कुल ठीक और ट्रांसमिशन बिल्कुल ठीक ठाक है। आप देख सकते हैं बड़ी प्यारी सीट कवर इन्होंने लगाया हुआ है इसके अंदर, क्योंकि उन्होंने बड़े प्यार से रखी हुई है मोटरसाइकिल। ये देख सकते हैं एप्पल का भी इसके ऊपर एक मोनोग्राम लगा हुआ है लोगो। और यहाँ दूसरी साइड से भी आप देख सकते हैं मोटरसाइकिल को थोड़ी सी दीवार के पास खड़ी है, इस वजह से मैं दूसरी साइड नहीं जा सकता, तो बता आपको यहीं से ही दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए ये मोटरसाइकिल, ये बहुत कम पैसों में वो बेचना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने अब 1 to 5 ले लिया है, इसके पास उनके पास गाड़ी भी है और वो बस इसको बेचना चाहते हैं। ये देख लीजिए ये मोटरसाइकिल है, इंतहाई कम कीमत में, इंतहाई सस्ते रेट में आपको मिल जाएगी। हमारे कमेंट के तवसत से आएंगे, हमारे सब्सक्रिप्शन से आएंगे, तो आपको हम बहुत कम सस्ते में दिलवा देंगे। इसको ख़रीदने का तरीकाकार यह है कि आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन भी आएँ और ऐसे ऐसे वीडियो से आप फ़ायदा उठाएँ। ऐसे जो ऑफ़र्स हैं उनसे फ़ायदा उठाएँ। गाड़ियों की ऑफ़र्स मेरे पास आती हैं, मोटरसाइकिलों की आती हैं, ट्रकों की आती हैं, हर किस्म की ऑफ़र मेरे पास आती है। मुख्तलिफ लोग अपनी गाड़ियाँ शाड़ियाँ वो मेरे ऊपर लगाते हैं चैनल पे, तो हम आपको दिलवा देंगे। देखते रहिए, शुक्रिया।